हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूँ अपनी गाड़ी का हॉर्न आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरा हॉर्न है, रूट्स का है ये हॉर्न। तो आज मैं इसे बताता हूँ रिपेयर कैसे करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अपनी। मेरा हॉर्न इसका है, गाड़ी का हॉर्न है मेरी गाड़ी का। तो जैसे आप देख सकते हैं ये नट लगा हुआ है ऊपर दोनों साइड। तो मैंने इसके हॉर्न सारे नट खोल रखे हैं। तो आप इस नट को खोल लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें मैंने हॉर्न खोल लिया स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो आप ये वाली प्लेट देख रहे हैं, तो इस प्लेट को उठाएंगे तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से ब्लैक पड़ गई है, ये चीज़ की देख सकते हैं आप। तो जिसकी वजह से हॉर्न नहीं चलता है। और ये आप देख रहे होंगे जिसकी वजह से ये जब आप हॉर्न बजाते हैं तो ये हल्का सा पीछे हो के इसमें अर्थिंग होती है, जिससे साउंड आता है हॉर्न का। तो आपको क्या करना है, पहले इसे खोल लेना है। इसे खोलने के लिए आपको एक नट यहाँ पे और एक ही यहाँ पे, इन दोनों को आपको सबसे पहले खोलना होगा। दोस्तों आप जैसे देख सकते हैं ये मैंने खोल लिया है। तो आपको इसे निकाल लेना है। तो जैसे आप देख रहे होंगे ये हमारा ये बिल्कुल ब्लैक पड़ चुका है। ये देख सकते हैं ब्लैक हो चुका है। इसे आपको क्या ना है उससे घिस लेना है, जो इसका पेपर आता है, मैं नाम बोला उसका, तो आप समझ लीजिए ना, पेपर आता है उससे ये घिस लेना। और ऐसी इस साइड को भी आपको कर लेना है। जैसे ये देख सकते हैं आप इधर का भी ब्लैक हो रहा है। तो इसे घिस लेते हैं पहले हम। तो चलिए, और जैसे देख सकते हैं ये हमने घिस लिए हैं दोनों साइड। तो इस हॉर्न में जैसे लगे हुए थे इन्हें वैसे लगाना है। तो चलिए इन्हें लगाते हैं। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं हमने घिस लिया है। तो ये हॉर्न हमारा ये रखा हुआ है, ये स्प्रिंग, ये भी साफ रेंच ही है। तो चलिए इसे लगाते हैं जैसे लगा हुआ था। जैसे देख सकते हैं ये हमने यहाँ पे लगा दिया। इसे जितना हो सके ये वाला नट आप टाइट कर लीजिएगा, ये वाला नट होता है, जितना हो सके आप इसे टाइट कर लीजिए। दोस्तों जैसे देख सकते हैं आप ये यहाँ पे हमारा ये ख़राब हो चुका है इधर से। तो आप इसे घुमा के इस साइड से लगाएं, हॉर्न के अंदर जो ये वाली पत्ती है इस पे टच हो जाइए। तो इसे रख लेते हैं इसी हिसाब से रखना है जिससे आप पत्ती वो उसी पे ही टच हो जाके। तो जैसे देख सकते हैं। तो चलिए इसे पहले फिट करते हैं, फिर करते हैं वीडियो दिखाते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं ये हमारा हॉर्न चालू हो गया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू वीडियोस देखने के लिए, न्यू मॉडिफिकेशन एंड रिपेयरिंग की। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।